सबसे पहले 50 ग्राम अदरक लेनी है, 50 ग्राम लहसुन लेना है, 250 ग्राम धागे वाली मिश्री लेनी है। फिर लहसुन को इमाम दस्ते में अच्छी तरीके से कुचल लेना है और उसे एक बाउल में कर लेना। प्रकार अदरक को भी इमाम दस्ते में अधकुचला कर लेना है, उसे भी बाउल में कर देना। फिर मिश्री को भी दरदरा कुचल लेना। जब ये तीनों चीजें तैयार हो जाएं, तो एक बाउल में हमें 1 लीटर पानी लेना है और उसे गर्म करने के लिए गैस पर रख देना है। जब पानी अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें लहसुन अदरक डाल देना है। फिर इसे अच्छी तरीके से चलाना है। उसके बाद मिश्री को भी इसमें डाल देना है। तेज गैस पर इसको इसी प्रकार पकाते रहना है। यह नजला, खांसी, जुकाम, बुखार, सिर दर्द में बहुत ही लाभदायक है। जब ये पानी आधा बच जाए तो इसको एक बाउल में छान देना है। टेस्ट में ये पानी बहुत ही अच्छा है। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।